ये है पेरिग्रिन फैल्कन, जिसे रॉकेट पक्षी भी कहते हैं, क्योंकि ये दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी है और उतना ही खतरनाक भी। दरअसल उड़ते वक्त इनकी स्पीड 390 किलोमीटर प्रति सेकंड की होती है, यानी कि जापान की बुलेट ट्रेन से भी ज्यादा है। और जब ये उड़ते हैं तो इनका शेप बिल्कुल एक जेट प्लेन की तरह हो जाता है और ये किसी भी पक्षी पर हमला करने से नहीं डरता, किसी भी, यहाँ तक के आसमान के किंग ईगल से भी नहीं। एंड ये इतनी तेज शिकार करता है कि आप उसे स्लो मोशन में भी नहीं देख सकते, मतलब स्लो मोशन को भी स्लो करना पड़ेगा। बस ये समझो, ये पक्षी आसमान में उड़ती एक मिसाइल की तरह होता है। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।